नमस्कार बंधुगण मु श्रेयांशी आपण मानक मो यूट्यूब चैनल श्रेयांशी कलेक्शन को स्वागत। आज मु आपण मानक पई किछि केसर एमिति पैक नहीं आछि जहा को वर्षा दिने लगेबा द्वारा आपणकर केसर विभिन्न समस्या दूर होबा सह जेपरी केस झड़ीबा समस्या हेबा रूपी हेबा केस तेबा केसरे उकुणी समस्या हेबा एवं केस जमा भी सुंदर देखा न जिबा एहीपरि सब समस्या जदि आपणक केसरे वर्षा दिने होउथाय ताहले आज मु आपण मानु किछि घरोई केस पई पैक बतेइबी जहा को व्यवहार करी आपण माने अति सुंदर केस पाई परिबे। ताहले बंधुगण एई वीडियोटी देखिबा पूर्व आपण माने मो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करनियंतु और साइड वाला घंटी को जरूर प्रेस करनियंतु। एहा द्वारा आपण माने मोर सब नोटिफिकेशन अपडेट प्रथमे देखि परिबे। प्रथम हेला आपण जदि नॉन वेजिटेरियन होइथांदी ताहले आपण किछि अंडा किछि दही एवं किछि महू को भलो भाबरे मिसेई नियंतु। तापरे ताकू मुंडरे रखी सप्ताह को 1 ରୁ 2 थर आपण लगेई परिबे। ताकू मुंडरे रखी अध घंटा छाड़ी किबा घंटाए छाड़ी जदि आपण मुंड धोउथांदी देखिबे आपणकर केस बहुत नरम होई जायथाय एवं चमकदार होइथाय। से परे आपण जदि नॉन वेजिटेरियन न होइथांदी ताहले आपण किछि कदली सह किछि महू एवं दही को भलो भाबरे फेंटी नियंतु। तापरे ताकू केसरे अध घंटा रखी तापरे जदि मुंड धोउथांती ताहले आपणकर केस बहुत नरम एवं चमकदार होई सुंदर देखा जायथाय। जदि आपणक मुंडरे उकुणी किंबा रूपीर समस्या बहुत होउथाय ताहले आपण प्रत्येक सप्ताह रे 2 ରୁ 3 थर आपण किछि नड़िया तेल रे किछि कर्पूर एवं किछि लेंबूर रस को मिसाई भलो भाबरे फेंटी ताकू मुंडरे 1 घंटा रखी तापर जदि धोउथांती ताहले आपणकर रूपी समस्या दूर होइथाय एवं उकुणी समस्या मध्ये आपण माने मुक्ति पाई थांती। सेहीपरि आपण जदि सप्ताह को गोटे थर चाहापती पानी रे आपणकर केस को धोउथांती ताहले आपणकर केस बहुत सुंदर हेबाकू लागि थाए एवं केस घन मध्ये होइथाय। सेहीपरि आपणकर केस जदि बहुत परिमाण झड़ू थाए किंबा उपुडू थाए ताहले आपण किछि पियाज रस रे किछि दही को मिसाई आपण जदि मुंडरे लगौथांती ताहले आपणकर केस बहुत घन हेबाकू लागि थाए एवं केस झड़ीवा समस्या धीरे धीरे कमी जाई थाए। सेहीपरि आपणक केस जदि रुक्ष देखा जाउथाय ताहले आपण किछि एलोवेरा जेल किछि नड़िया तेल एवं किछि विटामिन ई कैप्सूल को भलो भाबरे मिसाई नियंतु। तापरे एहा को लगाई 1 घंटा छाड़ी तापरे जदि मुंड धोउथांदी ताहले आपणकर रुक्ष केस बहुत सतेज देखा जायथाय एवं चमकदार होई जायथाय। ताहले बंधुगण आज तो मु आपण मानकू वर्षा दिन रे किछि घरोई केसर पैक बतेइली एहा को आपण निश्चय ट्राई करंतु देखिबे बहुत भलो रिजल्ट आपण मानकू मिलिबो। जदि वीडियोटी भल लगे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करंतु एवं मो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करनियंतु और साइड वाला घंटी को जरूर प्रेस करनियंतु। एहा द्वारा आपण माने मोर सब नोटिफिकेशन अपडेट प्रथमे पाई परिबे। ताहले बंधुगण आज पई एतिकी नमस्कार।